अस्सलाम वालेकुम। FIA-LDC के टाइपिंग टेस्ट की रोल नंबर स्लिप अनाउंस कर दी गई है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम FIA-LDC टाइपिंग टेस्ट की रोल नंबर स्लिप को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। LDC से पहले वो पोस्ट हैं जिनके फिजिकल टेस्ट हुए थे, जिनमें असिस्टेंट था, ASI था, कांस्टेबल था, सब इंस्पेक्टर था। तो उनका सारा रिजल्ट वगैरह आ गया था, लेकिन LDC UDC का नहीं आया था। तो आज वो कैंडिडेट्स जिनके LDC के पेपर में वो क्वालिफाई कर गए हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए, तो उनकी रोल नंबर स्लिप आ गई है। तो रोल नंबर स्लिप को डाउनलोड करने के लिए हमें आना पड़ेगा अपने क्रोम ब्राउज़र पे, और यहाँ पे हमें सर्च करना पड़ेगा वर्चुअल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे हम जाएंगे। वर्चुअल यूनिवर्सिटी सर्च हो रहा है, तो इसको ओपन कर लेंगे। इसको ओपन किया तो यहाँ पे ना ऊपर जो हमारे पास, यहाँ पे ये मेरा कर्सर है, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे VU से पहले हम क्या लिखेंगे, डैश डेट शीट, डेट डेट शीट डॉट VU डॉट एजुकेशन डॉट PK, आगे स्लैश लगाएंगे और लिखेंगे ETS, आगे फिर स्लैश और डिफ़ॉल्ट लिखेंगे डेट AP और सॉरी ASPX। ये वाला टेक्स्ट लिख के हम एंटर कर देंगे। तो अगर यहाँ से आपको ये ओपन नहीं भी होती तो आप ना डायरेक्ट भी इसको ना यहाँ पे लिख सकते हैं, वही सेम लाइन डेट शीट डॉट VU डॉट EDU डॉट PK स्लैश ETS स्लैश डिफ़ॉल्ट डॉट ASPX और एंटर। तो ये पहली जो वेबसाइट है इसको हम ओपन कर लेंगे, इसको या इसको करते हैं। इसको करते हैं, ये आ गए। अब यहाँ पे कैंडिडेट्स अपना CNA लिखेंगे और अपना मोबाइल फ़ोन नंबर लिख के और लॉगिन करेंगे, तो आपके पास आपकी डेट शीट निकल कर आ जाएगी टाइपिंग टेस्ट की। नंबर कैसे लिखना है, जैसे अगर मेरा जैसे नंबर है जो 343 से शुरू होता है, तो 343 पहले आएगा। किधर है 343, और जो रिमेनिंग नंबर है वो आप आगे लिख देंगे। ज़ीरो नहीं लगानी, यहाँ पे ज़ीरो है ही नहीं। ठीक है, और लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगा। बाकी ये इसका जो ये लिंक है ना, लिंक मैं ना डिस्क्रिप्शन में भी आपको ना सेंड कर दूंगा, आप वहाँ से भी ना कॉपी पेस्ट करके ना इसको निकाल सकते हैं। ठीक है। अगर आप ऐसी मज़ीद मालूमाती और तालीमी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।